गांधीनगर बना प्रदेश का पहला कवर्ड ट्रैक स्टेशन। आकार लेने लगा गांधीनगर स्टेशन का रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने देखा स्टेशन का 3D मॉडल। शॉपिंग प्लाजा में शॉपिंग एरिया और गेम जोन विकसित कर ऑपरेट करने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। स्टेशन का करीब 50% काम पूरा कर लिया गया है। इसी को देखने के लिए मंगलवार को रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव गांधीनगर स्टेशन पहुंचे।